हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों के लिए एक माइक्रोफ़ोन लेके आया हूँ जो कोडैक का है। बहुत बढ़िया माइक्रोफ़ोन है। तो मैं इसका आपको बॉक्स दिखाना चाहता हूँ। देखो ये है बॉक्स। सो कोडैक का बॉक्स है और ये है इसका बैक। और इसका प्राइस आप देख सकते हैं। इसका प्राइस है 1999। ओके, मैं आपको इसका ओरिजिनल प्राइस बताऊंगा कितने में मिला है मुझे। और इसकी मैं थोड़ा स्पेसिफिकेशन बताना चाहता हूँ आपको। तो इसका स्पेशल ये मॉडल नंबर है कोडैक M11 लेवलियर माइक्रोफोन। और इसका स्टाइल है हेडसेट माइक्रोफोन। और ये 6 मीटर की वायर के साथ आता है। और इसका मैक्सिमम दी केबल लेंथ 6 मीटर है। प्लग साइज है 2.5 mm और माइक डायमीटर है 6 mm। ओके, तो चलिए मैं इसका अनबॉक्सिंग करके आपको बताता हूँ कि इसमें क्या क्या कंटेंट मिलते हैं। ओके, और इसमें कैसा है करके। ओके, चलिए मैं अभी अनबॉक्स करता हूँ इसको। सो जैसे ही आप बॉक्स ओपन करेंगे तो इसका कवर ऐसा आएगा। सो ऐसा पॉच मिलेगा आपको, तो बहुत बढ़िया है। जो आप अगर ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो आप ये पॉच भी यूज़ कर सकते हैं। सो जैसे ही आप ये ओपन करेंगे तो इसके साथ आपको ये आपका हेडसेट हो गया। सो अभी आपका हेडसेट ओपन करके दिखाता हूँ। ओके, ये देखिए ये आपका हेडसेट है। और जैसे मैंने बताया आपको, ये 6 मीटर का वायर है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप 6 मीटर तक ये कर सकते हैं। और ये जो माइक है ये आपको आपके शर्ट के बटन में कहाँ पे भी लगा सकते हैं, यहाँ पे भी लगा सकते हैं। ऐसे ऐसे लगा सकते हैं या ऐसे भी लगा सकते हैं। सो देखिए ये बहुत बढ़िया केबल है। इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। और अच्छी बात बताना चाहता हूँ कि ये कोडैक का है। सो और इसके साथ ये एक छोटा सा केबल मिलता है कि ये कन्वर्टर है कि देखिए ये आप ऐसे कनेक्ट करके इसके साथ आप आपके मोबाइल को भी कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो ये हो गया इसका माइक। अभी मैं आपको इसके साथ एक और स्पॉन्ज मिलेगा। ये जो है, अगर आप बाहर कहीं जा रहे हैं तो अगर आपको ज़्यादा नॉइस है तो आप अपना ये वाला केस निकाल के आप ये केस लगा सकते हैं। सो इस केस से क्या होता है कि ये बड़ा हो जाएगा और नॉइस कैंसिलेशन कम हो जाएगा। ओके, सो गाइस, मैंने जो आपको बताया कि इसका प्राइस 1999 है, बट ये मुझे मिला सिर्फ 899 में। ओके, सिर्फ 899। अगर आप लोगों को ये चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको उस दुकान का नाम और नंबर डाल दूंगा। सो आप वहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं और वहाँ से ये ले सकते हैं। सो इट्स अ गुड डील, बहुत बढ़िया डील है 899 पे। क्योंकि मैंने अभी अमेज़ॉन में चेक किया तो अमेज़ॉन का प्राइस दिखा रहा है 1899। 1899 अमेज़ॉन का प्राइस है, बट मुझे ये मिला सिर्फ 899 में। सो बहुत बढ़िया डील है। तो अभी मैं इसके बाद मैं अभी आपको टेस्ट करके बताता हूँ कि ये कैसा है, इसका वॉइस क्वालिटी कैसी है करके। सो मैं बस कनेक्ट करने वाला हूँ, एक मिनट दीजिए। सो जो अगली अगली वॉइस जो आप सुनेंगे वो इस माइक से सुनेंगे। ओके, सो एक मिनट दीजिए, मैं जस्ट बताता हूँ। हाय फ्रेंड्स, सो ये इस माइक की क्वालिटी है। सो आपको डिफरेंस पता चल रहा होगा कि कैसे डिफरेंस है। आप इतनी दूर से भी नहीं, इतनी दूर से भी रख के बात कर सकते हैं और आप उसकी वॉइस क्वालिटी का डिफरेंस देख सकते हैं। सो बहुत बढ़िया हेडसेट है। जो यूट्यूब के लिए वीडियोस बनाना चाहते हैं या व्लॉगिंग करना चाहते हैं, इसके लिए बहुत बढ़िया माइक है। सो आई सजेस्ट यू टू बाई दिस। सो आप लोग ये बाई कर सकते हैं। ओके, सो चलिए ये था मेरा छोटा सा अनबॉक्सिंग कोडैक के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में जो कि बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। ओके, थैंक यू, टेक केयर, अल्लाह हाफिज। ओके, और एक बात है कि अगर ये वीडियो आपको वीडियो पसंद आई तो आप प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को।
और शेयर कीजिए, और कोई अगर कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं रिप्लाई कर दूंगा उसका। ओके, थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।